हेलो दोस्तों, आज हम करने वाले हैं प्रोडो कंपनी की कीबोर्ड अनबॉक्सिंग। चलिए देखते हैं इसमें कौन कौन से फीचर्स होते हैं, इसे आपको लेना चाहिए या नहीं। आइए इसे अनबॉक्सिंग करते हैं। चलिए पहले इसे खोल लेते हैं। यहाँ से खुली गई है। अरे ये उल्टा पड़ गया। पहले इन्हें साइड में कर लेते हैं। दोस्तों, हमारा कीबोर्ड कुछ ऐसा दिखता है। इसमें आपको USB केबल देखने को मिलेगा एंड दोस्तों कीबोर्ड बहुत अच्छा है। यहाँ पे आप यहाँ पे आपको सभी फीचर्स देखने को मिलेगा इस कीबोर्ड में। पीछे साइड इसके देखें तो इस तरफ ये कुछ दिख रहा है, शायद इसमें बैटरी लगता है, शायद लगता है इसमें बैटरी लगता है। और यहाँ पे इन्हें ऐसे करके इन्हें ऐसे उठा के भी चला सकते हैं ऐसे। दोस्तों ये कीबोर्ड बहुत अच्छा है और ये इंडिया में ही बना है हमारे। दोस्तों इनके फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको शिफ्ट देखने को मिलेगा, इंटर देखने को मिलेगा और कंट्रोल, और ये इसमें आपको इसे आप बगल में ले जा सकते हैं और इसे बगल में, इसे नीचे और इसे ऊपर कर सकते हैं, जैसे कि कीपैड मोबाइल को चलाते हैं वैसे ही। ये देखिए दोस्तों, कुछ ऐसा दिखता है हमारा कीबोर्ड। दोस्तों मैंने इसे मोबाइल में चलाने के लिए ही लिया है, क्योंकि मेरे पास कंप्यूटर नहीं है। जिन भाइयों को भी अगर कंप्यूटर चलाने का मन करे और उनके पास पैसा ना हो तो वो ये ले सकते हैं, और ये सिर्फ 250 में मिलता है। मैंने इसे मार्केट से ही परचेज किया है और आप भी परचेज कर सकते हैं। 250 के अंदर ही ये बहुत अच्छा है दोस्तों।